बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम मलिक और आप देख रहे हैं पाक बाइकर मलिक यूट्यूब चैनल। दोस्तों क्या हाल चाल, उम्मीद करता हूँ जो है आप सब खैरियत से होंगे, फिटफाट होंगे। नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो चुका हूँ और आज की इस नई वीडियो का टॉपिक होने जा रहा है RP 150 रोड पेज 150 वीगो जो है उसका रिव्यू करेंगे। साथ में आपको लास्ट पेज का साउंड टेस्ट भी सुनाया जाएगा और इसकी प्राइस के बारे में भी आपको गाइड कर दिया जाएगा। तो वीडियो शुरू से लेकर आपने एंड तक देखनी है ताकि आपको इसके बारे में कंप्लीट गाइडेंस प्रोवाइड हो सके। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपसे गुजारिएगा, चैनल पर नए हैं रिकमेंड करता हूँ सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ आपने घंटी दबानी है, उसका फ़ायदा ये होने वाला है आपको ताकि हर किस्म के बाइक के बारे में रिव्यू वगैरह देखने को मिलते रहें टाइम टू टाइम। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसके टैंक से स्टार्ट करते हैं। ग्राफिक्स की बात करें तो ग्राफिक्स में ज़्यादा का ग्राफिक्स का अमल दखल नहीं है। आपको सिंपल एक रोड पर इसका लोगो मिलता है और आपको सेंटर में एक ब्लैक कलर का शेडिंग मिलता है। आपको ड्यूल टोन मतलब इसमें देखा जाता है ब्लू एंड ब्लैक कलर देखने मिलता है। कैपेसिटी की बात करें तो 18 लीटर की कैपेसिटी है। 6 लीटर जो है इसका आपको रिजर्व देखने को मिल जाता है। उसके अलावा बात कर लीजिए इसकी ब्रैकेट, जो कि सीट के नीचे जो प्लास्टिक वाली पट्टी होती है वो भी आपको ब्लू कलर में दिखाई है और साथ आपको कैरियर जो है वो ब्लैक कलर में होता है। तो यहाँ पर उन्होंने ड्यूअल टोन जो है करने की है कि आपको ब्लू एंड ब्लैक दोनों देखने में मिलते हैं। और साथ में अगर इसके टॉपिक बात करें तो टॉप इसमें आपको ब्लैक डल भी है और साथ में बीच में थोड़ी सी जगह जो है वो शाइनिंग वाली भी है और वीगो 150 के ऊपर ब्रांडिंग हुई है। साथ में आपको रेड, ग्रीन एंड वाइट कलर की 3 लकीरें आती हैं। तो ये इसके ग्राफिक्स हैं। उसके अलावा आपको टैंक के ऊपर किसी किस्म का कोई ग्राफिक्स डिज़ाइन देखने को नहीं मिलता। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं इसके इंजन के बारे में। तो आपको इसमें OSC का इंजन मिलता है जो कि 150cc है। सेल्फ स्टार्ट इसमें आपको देखने मिलता है। 5 गियर इसमें आपको देखने मिलता है जिनकी शिफ्टिंग स्पोर्ट्स बाइक वाली है। तो 5 स्पीड गियर्स हैं इसके अंदर, तो वाइब्रेशन कम होने वाली और उसके साथ OSC का इंजन है तो वाइब्रेशन इस बाइक के अंदर आपको कम से कम देखने को मिलती है। बिल्कुल ख़त्म नहीं होंगी लेकिन थोड़ी मिकदार में कम होंगी। उसके अलावा इसमें आपको किक स्टार्ट का ऑप्शन मिलता है, सेल्फ स्टार्ट दोनों का ऑप्शन होता है। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है क्योंकि फ्यूल सिस्टम की बात कर लीजिए तो वो कार्बोरेटर बेस्ड है और सेल्फ स्टार्ट और किक दोनों का होने का फ़ायदा ये है कि अगर आपका बाइक का सेल्फ ख़राब हो जाए, बैटरी ख़राब हो जाए तो आपका किक के साथ सहारा लेके काम कर सकते हैं। तो गुड, ये चीज़ अच्छी ठीक थी। अब अगर फ्रंट टायर की बात कर ली तो फ्रंट पर आपको जो है 90/90 का टायर मिलता है और 18 इंच के जो है इसमें रिम है जो कि अलाइज हैं। और साथ में आपको इसमें जो है ड्यूअल पिस्टन कैलिबर बेस्ड 240 mm वाली डिस्क ब्रेक देखने में आती है जिसकी स्टॉपिंग पावर काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी अच्छी है। तो स्टॉपिंग पावर इस बाइक के अंदर काफ़ी अच्छी होने वाली है। ऊपर अगर इससे बात करिए मडगार्ड की तो मडगार्ड में आपको ड्यूअल टोन कलर देखने में आता है जिनमें से फ्रंट पर जो है वो आपका जो है ब्लू कलर का हिस्सा है और दूसरा पीछे वाला जो है वो ब्लैक कलर का है। असल में इसके मडगार्ड के 2 हिस्से हैं जो कि ऊपर वाला आपको नजर आ रहा होगा, एक ब्लू है, साथ ही आपको ब्लैक कलर का भी एक मडगार्ड देखने को मिल जाता है। साथ अगर बात कर लीजिए इसके फ्रंट शॉक्स के बारे में तो फ्रंट पर जो है आपको 37 mm के टेलीस्कोपिक फोर्क वाले शॉक्स मिलते हैं। और ऊपर ही बात कर लीजिए इसके हेडलाइट के बारे में तो हेडलाइट आपको जो है इसमें हेलोजन बल्ब का यूज होता है। साथ में आपको ऊपर ही वाइजर मिलता है जो कि ट्रांसपेरेंट ब्लैक टाइप का, मतलब कि आपको नजर आता है लेकिन ब्लैक कलर का शेड आपको इसमें देखने को मिल जाता है। इंडिकेटर की बात करें तो इंडिकेटर भी आपको एक डिज़ाइनिंग किस्म देखने मिलते हैं लेकिन फ्लेक्सिबिलिटी के लिहाज से ये कम से इनकी फ्लेक्सिबिलिटी काफ़ी कम है तो ये आसानी से टूट जाएंगे। अगर इसके फ्रंट लुक की बात करें तो फ्रंट लुक इसका काफ़ी अच्छा आता है, मतलब कितना बुरा नहीं है, काफ़ी अच्छा इसका लुक है। फ्रंट से आप देख सकते हैं कि आपको स्क्रीन पे दिखाया भी जा रहा होगा। और अगर वीडियो की बात कर ली तो वीडियो जो है ये हमें सुभान कॉर्पोरेशन की तरफ से आई है। अगर आपको ये बाइक परचेज़ करना है, अगर किसी और किस्म की चाइना बाइक या होंडा का वगैरह का बाइक परचेज़ करना होगा तो आप इनका एक फेसबुक पे पेज है वो विज़िट कर सकते हैं सुभान कॉर्पोरेशन के नाम से। तो आप विज़िट कर सकते हैं, उनके साथ बात कर सकते हैं। तो साथ में अगर बात करें इसके मीटर के अंदर तो मीटर में आपको इसमें एनालॉग सिस्टम का RP मीटर मिलता है। साथ में डिटेल में आपको स्पीड में मिलती है, गियर इंडिकेटर में आता है, फ्यूल गेज भी इसमें आपको देखने को मिल जाती है। साथ में आपको इसके गियर के बारे में पता चल जाएगा, ऊपर न्यूट्रल वगैरह के बटन कुछ बने हुए हैं, न्यूट्रल इंडिकेटर ये देखने को मिल जाती हैं। अब इसके आप जो है राइट लेफ़्ट साइड से भी लुक देख सकते हैं तो लुक वाइज बाइक काफ़ी अच्छा है। अब इसके बैक की बात करें तो बैक सस्पेंशन या आप शाक कह सकते हैं तो वो हाइड्रोलिक बेस्ड हैं। और साथ में अगर इसके बैक टायर की बात कर लीजिए तो बैक पर आपको 110/80 का जो है टायर मिलता है। साथ में आपको इसमें बैक पर एक 104 mm की जो है वो ड्रम ब्रेक देखने को मिल जाती है। तो स्टॉपिंग पावर इसकी मैंने पहले से बताया कि आपको फ्रंट पर जो है 240 mm की डिस्क मिलती है, पीछे आपको 104 mm की ड्रम मिलती है। तो आपको उसमें स्टॉपिंग पावर जो है काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल जाएगी, काफ़ी बढ़िया इसकी स्टॉपिंग पावर होगी। साथ में
जो है इसकी बात कर ली जाए बैकलाइट के बारे में, बैकलाइट भी काफ़ी एक बढ़िया किस्म की आपको देखने को मिल जाती है। और इस पे बाइक में आप अगर जो लोग हैं कि होंडा के अलावा मतलब होंडा लवर या कुछ और भी कह सकते हैं आप, और वैसे ही पाकिस्तान में जो ज़्यादातर लोग हैं, मैं भी शुमार करता हूँ इनमें, और इसमें आप बाइक में आपको प्लास्टिक का अमल दखल जो है वो ज़्यादा देखने में आता है। तो मेटल्स में है फ्रेम, और बाकी चीज़ें मडगार्ड वगैरह हैं ये सारे प्लास्टिक की हैं। तो वो हमें टेंशन होती है कि टूट जाते हैं। तो स्पेयर पार्ट जो है इसकी, स्पेयर पार्ट की अवेलेबिलिटी की बात करें तो स्पेयर पार्ट इसका बहुत रेयर है, मतलब ज़्यादा आसानी से आपको देखने को नहीं मिल जाता। तो ये बात अगर आपने परचेज़ करना हुआ तो आपने ज़हन में रखनी है। मैं आपको पहले बता रहा हूँ कि स्पेयर पार्ट इसका काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, और साथ में इसमें प्लास्टिक बॉडी जो है आपको ज़्यादा कहते हैं कि प्लास्टिक का अमल दखल ज़्यादा है। तो आपने ध्यान से चलाना है और परचेज़ करते हुए ये ज़हन अपने बनाना है कि इसका स्पेयर पार्ट बहुत कम देखने को मिल जाता है। अभी आपको इसका साउंड सुनाते हैं, फिर उसके बाद हम इसका आपको प्राइस बताएंगे, फिर इस वीडियो को एंड कर देंगे। तो अब आप जो है साउंड सुने, फिर इसको अपने माइंड में बिठा लें। तो साउंड सुनते हैं रोड प्रेस का। तो भाइयों आपने साउंड जो है वो सुन लिया। अब आपने कमेंट्स बताने का वो साउंड कैसा लगा। प्राइस की बात कर ली तो प्राइस इसकी जो है वो 2,10,000 है, 2,10,000 इसकी प्राइस है। तो अगर बाय करना हो तो आप सुभान कॉर्पोरेशन से अपना जो है रब्ता कर सकते हैं, तो आपको वो कंप्लीट गाइडेंस मिल जाएगी, वहाँ से आप बाय कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद है। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा। साइनिंग आउट ऑफ पाक बेकर महात्मा यूट्यूब चैनल।